गाइस, मेरा नाम भूपेंद्र का फिर से आपको स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। गाइस, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपको अपनी वीडियो में किस तरीके से फनी साउंड लगाने चाहिए, जिससे आपकी जो वीडियो है वो एकदम फनी तरीके से एडिट हो जाए। क्योंकि आजकल आपने देखा है फनी वीडियोस पर बहुत ज्यादा क्या है व्यूज बहुत ज्यादा आते हैं, उससे व्यूज बहुत ज्यादा आएंगे तो गाइस बहुत ज्यादा आपके चैनल पर सब्सक्राइबर्स भी इंक्रीज होंगे। बहुत जल्दी जो आपका चैनल है वो ग्रो करेगा, ठीक है। तो इसीलिए गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपनी वीडियो में किस तरीके से फनी साउंड लगा सकते हो। तो गाइस चलिए चलते हैं मेरे फोन की स्क्रीन पर। सबसे पहले आपको अपने YouTube एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। YouTube एप्लीकेशन को जब गाइस आप यहाँ पर ओपन कर लोगे तो उसमें उसके बाद में गाइस यहाँ पर आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च करना है लाफिंग साउंड इफेक्ट। जब गाइस आप लाफिंग साउंड इफेक्ट यहाँ पर सर्च करोगे तो उसके बाद में गाइस यहाँ पर जो लाफिंग वाली जो वीडियोज हैं, जो उनकी जो मतलब छोटी छोटी क्लिपें होती हैं गाइज, वो यहाँ पर शो करेंगे। तो गाइज इनमें से आपको लाफिंग साउंड वाली जो क्लिप्स होती हैं उनको आप डाउनलोड करो और गाइज उनको अपने वीडियो में इस्तेमाल करो। तो गाइज अब आपको पता लग गया कि आपको जो लाफिंग साउंड है वो आपको मिलेंगे कहाँ से, ठीक है। तो गाइज अब रही इनको डाउनलोड करने की बात, क्योंकि गाइज जब भी आप यूट्यूब से कोई चीज डाउनलोड करते हो तो गाइज वो जब डाउनलोड आप कर लोगे तो उसके बाद में गाइज वो आपकी गैलरी में नहीं जाएगी, वो सिर्फ आपके फोन के जो यूट्यूब एप्लीकेशन है उस पर ही रहेगी, ठीक है गाइज। वो भी उसमें भी आपको क्या है 1 महीने के बाद में वो आपको फिर से डाउनलोड करनी पड़ेगी, तब आपकी दोबारा से आप उसे ऑफलाइन व्यू कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत से लोगों को तो पता होगा कि उन्हें ये लाफिंग साउंड कहाँ से डाउनलोड करने हैं, यूट्यूब वाली जो वीडियो वो कैसे डाउनलोड करते हैं। लेकिन गाइज जिन लोगों को नहीं पता उनको गाइज मैं आपको बता दूं, ये चीज यूट्यूब पर बताना इलीगल है। इसलिए गाइज आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर जा सकते हो और वहां पर आप मेरे को मैसेज करो, मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से आपको ये जो लाफिंग साउंड है ये डाउनलोड करने हैं। तो गाइज चलिए आज की वीडियो में इतना ही, तब तक ले जय हिंद जय भारत।